देखो गाइस, हमारे यूट्यूब में स्वागत है। और ओके, और अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करने का, और तुम्हें तो अलग वीडियो और तो देखो गाइस, ये क्रिकेट है तो तुम्हारे को वो काम करते हो वो वीडियो बताता हूँ। तो गाइस, ये माल ज़्यादा था, वो गाड़ी आई थी, वो 4-5 गाड़ी, तो वो भर के लेके गई। तो मशीन भी चालू है आज, तो मशीन भी दिखाता तुम्हारे को। ये इधर का माल जाता है, ये देखो। जैक के मशीन है, जैक के। से माल जाता है, ये यहाँ से नीचे गिरता है, और यहाँ से नीचे से ये इधर आते हैं आगे। तो फाइनल से 4 मशीन थे, 4 मशीन से वो 2 मशीन बेच डाला है, और 2 मशीन अभी चालू है, ये मशीन भी चालू है। ये इधर भी एक मशीन था, और उधर भी एक मशीन था, वो बेच डाला है मालिक ने। तुम्हारे को लेके जाता हूँ, वो आदमी काम करते हैं। ये बहुत धूल उड़ रही है, ये ट्रैक्टर से डाल रहा है माल, बहुत धूल उड़ते हैं। और ये देख, ऐसा काम करना पड़ता है पीछे।